नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौन सा पक्षी है जो बारिश होने पर बादलों के ऊपर चला जाता है? नहीं दोस्तों, आइए हम आपको बताते हैं। दोस्तों, सभी पक्षी बारिश होने पर आसरा ढूंढते हैं, लेकिन बाज ऐसा पक्षी है जो बारिश से बचने के लिए बादल से ऊपर चले जाते हैं। बाज के पंख पतले तथा मुड़े हुए होते हैं, जो उसे तेज गति से उड़ने और उसी गति से अपनी दिशा बदलने में सहायता करते हैं। आशा है आपको जानकारी पसंद आएगी। अधिक जानकारी के लिए जुड़े रहें।